नीम की छाँव में बैठा हूँ, दोपहर चुपचाप ढल रही है। मेरी उंगलियां खाली हवा में किसी भूले हुए सुर को ढूंढ रही हैं। कभी इन्हीं उंगलियों ने तेरे नाम की धुन छेड़ी थी, आज वही धुन मेरे भीतर कहीं रोती है। आंगन में रखा तानपुरा कई दिनों से मौन पड़ा है, उसके तारों पर धूल जम गई है। मैं उसे छूता हूँ तो एक कांपता हुआ स्वर निकलता है, जैसे बूढ़ी शाम के सीने से कोई आखिरी आह निकली हो। फिर मैं हाथ रोक लेता हूँ कहीं उस स्वर में तेरी याद जाग न जाए। गुरु ने कहा था सुर को पकड़ना आसान है, सुर में अपना मन छोड़ देना कठिन। तब समझ नहीं पाया था, आज समझता हूँ। जब मन किसी का हो जाए तो हर राग उसी की ओर जाता है, हर आरोह में उसकी छवि, हर अवरोह में उसका बिछड़ना होता है। आज भैरव की सुबह थी पर मेरी आंखों में रात थी। मंद्र सप्तक से उठता स्वर सीधे हृदय में उतर गया। मैंने आलाप रोक दिया क्योंकि एक जगह तेरी हंसी सुनाई दी थी। शायद वो हंसी नहीं थी, मेरी स्मृति का छलावा था। दूर कोई पर एक लड़की पानी भर रही थी, उसकी चूड़ियों की धीमी झनकार तेरी पायल जैसी लगी। मैं कुछ क्षण के लिए सांस लेना भूल गया, वो मुड़ी भी नहीं, फिर भी मेरा बीता हुआ कल मेरे सामने से गुजर गया। सांझ को जब आकाश धूसर होने लगा, मैंने दीपक जलाया। लौ छोटी थी मगर स्थिर थी। मैंने उससे पूछा, क्या प्रेम भी कभी ऐसे ही जलता रहता है? लौ कांपी नहीं, बस चुपचाप जलती रही। मैंने आज तेरे नाम की कोई दुआ नहीं मांगी, सिर्फ इतना कहा, जिस दिन मेरी याद तुझे बोझ लगने लगे, उस दिन मुझे पूरी तरह भूल जाना। मेरी मोहब्बत को तेरी जिंदगी की दीवार मत बनाना। मैं दूर रहकर भी तेरे रास्ते में फूल चाहता हूँ। रात के तीसरे प्रहर मैंने फिर तानपुरा उठाया। एक धीमा सा राग छेड़ा, पहला स्वर कांपा, दूसरा टूट गया, तीसरा आंसू बनकर गिरा। फिर अचानक सारे स्वर मिल गए, जैसे टूटे हुए मन को पहली बार अपना घर मिल गया हो। उस रात मैंने जाना, विरह केवल रोना नहीं है, विरह वो अग्नि है जिसमें प्रेम अपनी सारी अच्छाएं खोकर
सिर्फ प्रेम रह जाता है। न पाने की जिद, न लौटने की आस, न शिकायत, न कोई प्रश्न, बस एक शांत धुन जो सांसों के साथ चलती है। एक ऐसा नाम जिसे पुकारना भी जरूरी नहीं, एक ऐसी स्मृति जिसे मिटाना संभव नहीं, और एक ऐसा प्रेम जो मिलन के बिना भी पूरा हो जाता है। यदि कभी मेरी कोई तान तेरे कानों तक पहुंच जाए, तो उसे मेरा संदेश मत समझना, उसे बस एक पुरानी धुन समझकर थोड़ी देर सुन लेना, क्योंकि उसमें मैं नहीं होऊंगा, सिर्फ वो प्रेम होगा जो तेरे जाने के बाद मेरे भीतर